हेलो एवरीवन, कहो कैसे हो। और मैं भी ठीक हूँ। तो आप लोग भी अपने अपने घरों में स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। और ये हमारा वीडियो शूट हो रहा शाम का है। तो शाम का इस समय टाइम हो रहा है 8 बज रहा है। तो हम जा रहे थे काढ़ा बनाने। तो हमने सोचा चलो वीडियो थोड़ा सा शूट कर लेते। और हमने लगा रखी है कैप, क्योंकि ठंडी बहुत है और शॉल ओढ़ के काम नहीं करते बनता है। तो इस वजह से हमने कैप लगा ली और हम जा रहे काढ़ा बनाने। तो हमने सोचा चलो वीडियो ही शूट कर लेते हैं, क्योंकि काढ़ा हम बनाएंगे तो कैसे बनाएंगे तो आप लोगों के साथ शेयर कर देते हैं। और वैसे काढ़ा सभी लोग बनाते हैं, तो अपना अपना तरीका है। कोई किसी तरीके से बनाता है, कोई किसी तरीके से। और मैं कैसे बनाती हूँ तो चलो आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। तो चलो चलते हैं पहले किचन में। और हमारी गुनगुन मोबाइल लिए डांस कर रही है, तो आपको दिखाते हैं बैक कैमरा से। और कपड़े इधर देखिए, ये इस साइड से दिखा दिए। इतने कपड़े हमने धुले थे और अभी भी मेरी सर्दी नहीं ठीक हुई है। तो हमने कर लिए गैस ऑन और ये रख देते पैन। इसके बाद हमारा ये है आधा लीटर। तो ये हम आधा लीटर ही पानी डालेंगे और इसको फिर पकाएंगे। तो तब तक हम रख देते हैं पानी। ये पानी हमारा पकता रहेगा। सामान जो ये हमारा है, तो ये जो हमारा सामान है तो इसमें हम डालकर और ये सब कूट लेंगे, क्योंकि इसको हम अच्छे से कूट कर डालेंगे। इसको हम अच्छे से पहले कूट लेते हैं। तो ये हम सब डाल देते हैं। इसको अच्छे से कूट लेंगे। और ये काढ़ा बहुत ही फायदेमंद होता है सर्दी में। तो हमारे पास गिलोय नहीं थी, इस वजह से। तो ये हमारा पानी खोल के हो चुका, गर्म हो चुका है। और इसमें अब ये हम डाल देते हैं जो हमने ये सब कूट कर रखा था। और ये काढ़ा बहुत ही फायदेमंद होता है, क्योंकि हमारी मम्मी बनाया करती थी और हमारे पास गिलोय नहीं थी, इस वजह से हम नहीं भी बना रहे थे। तो गिलोय आज हमने अपने गांव से मंगाया है। और इसके बाद डाल देंगे हम अजवाइन। ये अजवाइन जो है तो ये सर्दी के लिए बहुत फायदेमंद होती है। और इसके बाद डाल देंगे ये गुड़। इसके बाद हम ये डाल देंगे तेज पत्ता। और इसके बाद डाल देते हैं ये हल्दी। और बस अब इसको हम ढक कर रख देंगे। तो ये हमारा पानी जब तक पकता रहेगा और 1 गिलास पानी हमारा हो जाएगा तभी हम इसको निकालेंगे। तो इसको ढक देते हैं। तब तक हम कर लेते हैं अपनी किचन की सफाई। तो ये कर लेते हैं साफ। और ये गुनगुन की बोतल है, तो ये स्कूल लेकर के जाती है गुनगुन हमारी। और इसमें अभी हम पानी बॉईल करेंगे, तो इसमें भर के रखेंगे पानी। सब सामान सही से सेट कर देते हैं। और ये सब सारे अभी बर्तन पड़े हुए हैं धुलने के लिए। तो ये देखिए हमारा काढ़ा। और अभी और हम इसे पकने देंगे। देखिए अभी इसको और पकने देंगे। अभी इससे और कम हो जाएगा तभी हम इसको उतारेंगे। तो पक रहा है अच्छे से। तो ये देखिए हमारा काढ़ा बन करके रेडी हो चुका है। और अब हम गैस को कर देते हैं बंद, क्योंकि काफ़ी पक चुका है। आधा लीटर पानी था हमारा, तो ये देखिए इतना सा है। और हम चलो अब इसको छान लेते हैं और बच्चों को दे देते हैं पीने के लिए। तो पहले हम इसे छानेंगे। तो ये हमारा काढ़ा बन करके रेडी हो चुका है। और ये कप में छोटे कप जो रखे हैं, एक ये गुनगुन को देंगे और एक ये बीच वाली लड़की को, मैना को देंगे। और एक ये हमारा कप है और एक ये हमारी बड़ी वाली लड़की का है। तो ये देखिए हमारा सारा काढ़ा बन करके रेडी हो चुका है। और दे दिया तो बच्चों ने भी पी लिया है। और काढ़ा बहुत ही अच्छा था। तो ये बहुत ही फायदेमंद है सर्दी में, क्योंकि हमारी मम्मी बनाती थी तो वो बताती थी, तो उन्हीं ने बताया था कि ऐसे करके बनाओ और सभी का जुकाम सर्दी, सभी की सर्दी ठीक हो जाएगी। क्योंकि मेरे घर पे इस समय सभी को सर्दी है, बच्चों को भी और मुझे भी। तो वही। और गिलोय थी ना, इस वजह से हमने नहीं बनाया था। तो गिलोय हमने अभी मंगाई है गाँव से, तो वही बनाया है काढ़ा। और आप लोग भी अपने अपने घरों पे ट्राई कर सकते हैं। और काढ़ा की रेसिपी कैसी लगी वैसा ही कमेंट में बताना। तो अब इस वीडियो का हम यहीं पे एंड करते हैं, क्योंकि अभी हमें डिनर भी बनाना है। तो इस वीडियो का हम यहीं पे करते हैं। वीडियो हमारा अच्छा लगे तो लाइक कर देना और शेयर करना, कमेंट करना और बेल आइकन की बटन ज़रूर प्रेस कर देना, ताकि मैं कोई न्यू वीडियो डालूँ तो आप तक उसकी नोटिफिकेशन पहुँचे। और बाय बाय। न्यू हो तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। बोलते तो हैं, लेकिन जिसकी इच्छा होगी वही करेगा। तो बाय बाय, टेक केयर।